આવતું એનું મોડલ નહીં આવતું ઉપર કર હજી જમણી બાજુ લઈને જમણી બાજુ અલ્યા એમ નહીં ઓલી બાજુ क्या मस्त लागे तो आज मैं इंद्रोड़ा गार्डन पहुंच चुका हूँ। बेसिकली 45 मिनट्स का रास्ता है अगर आप ट्रैफिक सुबह का 9:30 बजे का टाइम और सामने जो है वो मेरे इंद्रोड़ा पार्क है और अगर आप एक दिन के लिए आना चाहते हैं 4-5 दिन के लिए तो ये आसपास ऐसे खुले में घूमता हुआ और